नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप। आशा करते हैं कि आप ठीक होंगे। दोस्तों, अभी के समय में इस ठंड मौसम में खांसी बहुत तबाह कर रही है, जल्दी ठीक नहीं हो रहा है और यह स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। आज हम इसी विषय पर आपके साथ चर्चा करेंगे। दोस्तों, गले में खराश और खांसी जल्द अगर न ठीक हो रहा हो तो इसके लिए आपके बीच बहुत ही बढ़िया और बेहतरीन मेडिसिन पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। यह होम्योपैथिक बेहतरीन मेडिसिन है जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और जल्द ही इससे आपको छुटकारा दिला देगी। दोस्तों, गले में खांसी और खराश एक तो ठंड लगने से भी हो जाती है, ठंडी वस्तु खाने से हो जाती है और इस मौसम में डस्ट वगैरह ज़्यादा उड़ता है, धूल गर्दी, यह भी ज़्यादा परेशान करती है। दोस्तों, इससे बचना है, मास्क लगाना बहुत ज़रूरी है। आप जैसे ही घर से बाहर निकलते हैं तो मास्क लगा लें, धूल गर्दी से छुटकारा मिलेगी, आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और अभी के समय में जो संक्रमण बीमारी है उससे आप सुरक्षित रहेंगे। इस मौसम में गर्म पानी का ज़्यादा उपयोग करें, सुसुम। चलिए दोस्तों, अब हम मेडिसिन पर चर्चा करते हैं। मेडिसिन में सर्वप्रथम जस्टिसिया आधा टोडा, यह मदर टिंचर क्यू में आप उपयोग करें। आधे कप गुनगुने पानी में 10 से 15 बूंद डालकर, ज़्यादा खांसी हो तो 3 टाइम ले, नहीं तो 2 टाइम उपयोग करें, सुबह शाम। दूसरी मेडिसिन पर चर्चा करते जो हम कंपोजिशन तैयार करके देते हैं, आप खुद भी अपने घर में बना सकते हैं। एक्कोनाइट 30, एक्कोनाइट नेप्लस सर्वप्रथम गले में खराश, माथा भारी हो, थका थका जैसे शरीर लगता हो, छींके आती हो, थोड़ा बहुत नाक से पानी आने लगे तो इसे उपयोग करना चाहिए। सर्वप्रथम मेडिसिन यही है। दूसरी मेडिसिन है हीपर सल्फर 30, यह ठंडी में खांसी के लिए बढ़िया है। और स्पोंजिया 30, इन तीनों को आप 10-10 ml लेकर एक 30 ml की बाटल में भर लें जिसमें थोड़ा सा जगह बच जाए और उसको बराबर से स्टॉक मार लें। इससे क्या होगी कि ये तीनों मिल जाएगी। इसके बाद 2-2 बूंद सुबह, दोपहर, शाम लगातार यूज करें। गले में खराश और खांसी न ठीक होता हो इसके लिए बहुत ही बढ़िया है, इसका उपयोग करें। अब जल्द ही खांसी और गले में खराश से आप छुटकारा आपको मिल जाएगी। और SBL या भीजल, मैं किसी कंपनी का प्रचारक नहीं हूँ, ये जो भी उपलब्ध हो सके बढ़िया कंपनी का, आप 1 कप सिरप ले लें, 2-2 ढक्कन सुबह शाम यूज करें और बहुत जल्दी ही आप ठीक हो जाएंगे। दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप इसका उपयोग करेंगे और कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप बताएं कैसा रहा। दोस्तों, डॉक्टर केशव कुमार यूट्यूब चैनल में आप अगर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा दें, नहीं पहले से कर चुके हैं आप तो शेयर करना और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।